ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد الفرقان الحميد رضي الله عنهم ورضوا عنه قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال الله بكل شيء عليما قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ورفعنا لك ذكرك صدق الله العليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما واجب لك محبت کے ساتھ مجھے پاک نظر میں پیشتی ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ و بارک وسلم وسلم علیک السلام والسلام علیک یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ و علی آلہ و اصحابک یا سیدی یا مکی یا شمی یا مطلبی یا خاتم النبی شمی اللہ جل مجد کریم کا بے حد فضل شکر احسان کہ اس مالک لم یسل نے آج ہمیں اس محبت بھری پیار بھری رحمت بھری برکت والی عظیم و محفل کے اندر بیٹھ کے اپنے پیارے حبیب حبیب کی میاں احمد مصطفیٰ نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ذکر خیر سننے کو اللہ تعالیٰ نے موقع عطا فرمایا اور اس سے بڑھ کر اس پروردگار عالم کا شکر کہ اس باری کے کائنات نے ہمیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا امتی بنایا اور ہمارا یہ عقیدہ موقف کیا ہمیں اس بات کے اوپر ناز ہے کہ ہم اپنے آقا کو نبی آخر الزمان مانتے ہیں ہم اپنے آقا کو نبی آخر الزمان بناتے ہیں کیوں کہ میرے نبی نے فرمایا انا خاتم النبی جین لا نبی بعدی میں آخری نبی ہوں میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا میرے بھائیوں میری گفتگو کا انداز ہوتا ہے کہ میں دور پاک کی فضیلت پیش کرتا ہوں پھر اپنی بات کا آگے جو ہے وہ آغاز لے کے چلتا ہوں آقا نامدار مدینے کے تاجدار ہم بے بسوں کے حامیوں مائیوں والیوں ملکار امام الانبیاء سرور انبیاء جانے جانا جانے کائنا فخر موجودہ نور مجسم شاہ بنی آدم حبیب کبریا احمد مصطفیٰ نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ارشاد فرمایا من صلی صلاتاً واحدتاً عشر صلوات فرمایا کہ اس نے مجھ پر ایک مرتبہ تجھے پاک پڑھا اللہ تعالیٰ اس بندے پر دس رحمتیں نازل فرمائے گا تو رحمتیں لینا چاہتی ہیں نا محبت سے ایک بار پڑھ لے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا سیدی یا خاتم النبیین لکھتا ہوں خون نبی سے یہ الفاظ احمری بالغ رسول ہاشمی کوئی سب نے بولنا ہے بالغ رسول ہاشمی کوئی نبی نہیں اپنا تو یہی عقیدہ ہے بس ان کو یقین بالغ رسول ہاشمی آوازی آئی بالغ رسول ہاشمی جبریل نے آسمان کے کونوں پہ کیا لکھا بالغ رسول ہاشمی کر دیا صرف ایک فیصلہ بادل رسول
के लिए बेशुमार अंग खूबियां गरीबे पापियां छलियां बढ़ाइयां उसी परवरदिगार आलम के लिए और बेशुमार अनगिनत बदिया है कि तो मोहब्बत को सलाम का फिराज आकाई का को सलाम के साथ याद रखता है। मेरे भाइयों गुफ्तगू का आगाज तो मैंने कर दिया है लेकिन मैं अपनी गुफ्तगू और ज्यादा दुरुस्त करूंगा क्योंकि जितना वक्त मुझे दिया गया है मेरी आदत है कि मैं वक्त ज्यादा नहीं देता। हमें वक्त का भी सही तरीके से समझ में नहीं आ सकता। आज नादान जो है वो मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम के गुलामों के बारे में बकवास करके चले जाते हैं और पता नहीं क्या से क्या कह जाते हैं। रहमान और हफीज मसला ये है कि हम लोग कमजोर हैं, हम लोग कमजोर हैं और दूसरा हम ये कहते हैं जितने कोई लग गया नहीं लग गया रहेंगे। ओ भाई देखो कि बनी इसराइल के लोगों ने कैसे कैसे मामूलात किए। उनमें से एक लोग वो था कि जो कहते थे कि यार अल्लाह के महबूब की आप फरमानी करो। अल्लाह ने उन्हें तुम्हें बंदर बना दिया। कुछ कहते थे जिनके कोई लग गया रहे तो सूफी कश्ती बस फटी रहो सारे काम चली जाओ। जितने कोई लग गया रहे तो जेरे सूफी सी अल्लाह ताला ने उन्होंने खंजीर बना लिया। हजरात तवज्जो करने का मसला ये है, आज तवज्जो हमने ये करनी है कि मेरे मालिक नबी असल के महबूब प्यारे के नामूस पे सहाबा ने कुर्बानियां दी। बच्चा बच्चा जग गया और आज हजरत सैयदना अमीर हमजा सैयदुल शोहदा मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम अली सलाम के चचा जान आपकी शान बनी है। मैं उसी हवाले से एक रिश्तेवार करें कि आगे चलने लगा हूँ। आपने अक्सर ये रिश्तेवार को सुनी है और पढ़ी भी होगी। मैं आपको इसका हवाला पेश करता हूँ। इतने असाकर इसको नकल किया है तरीके कीवी के सिकंदर की हवाला नकल है कि मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम अली सलाम आप खाना काबा के पास मौजूद है। मस्जिद हराम के अंदर मेरे मुस्तफा मौजूद है। वो बद वक्त अबू जहल जहलों का बाजूबाग था वो बादशाह था। अबू जहल मेरे मुस्तफा की सातों सलाम को माशाल्लाह बुरा भला कहता है और मेरे मुस्तफा अहमद अली सातों सलाम को उस बदबख्त ने पत्थर मारा। ये पत्थर वाला मामला उसकी लौड़ी देख रही थी। उसने जाके सैयदुल शोहदा हजरत सीना के अंदर उनको बताया इस तरह अबू जहल ने मोहम्मद अरबी के साथ माशाल्लाह ये मामला किया है। करना उस वक्त हजरत सैयदना हमदर के अल्लाह की मोहब्बत देखिए मेरे मुस्तफा से प्यार देखिए ना आए देखा ना बाएं देखा चलते चलते सीधे अबू जहल के पास गए उसको मुखातब किया और आपके पास एक जिरा थी आपने वो उसके सर पर दे मारी और फरमाया बदबख्त मेरे नबी के बारे में मेरे आका के बारे में कहता है सुन जो ईमान मोहम्मद का है वही ईमान मेरा है। सुन जो ईमान मोहम्मद नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का है वही मेरे अमीर हमजा का है। अगर तेरे अंदर दम है तो आप मुकाबला कर तारीख गवाह है। अबू जहल चुप कर गया और कहने लगा हमजा मुझे माफ कर दो मैं इस बात की गवाही देता हूँ कि तेरा नबी जो है वो सच्चा है। वो बदबख्त था लेकिन फिर भी मानता था कि अल्लाह के नबी सच्चे हैं। हजरत अगर सहाबा की तासीम हमने ना की अगर हमने नमूसे रिसालत के मसले को सुनना है तो आइए आपको एक और बड़ी प्यारी रिवायत यहाँ पे सुनाता हूँ। इतने असाकर ने और तरीके फिक्री के अंदर और साथ में मजमाउल बहरैन के अंदर ये बड़ी प्यारी बात नकल की हुई है कि मेरे मुस्तफा अहमद अली सलाम जब मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए उस वक्त वहाँ एक अब्दुल्ला नाम का एक शख्स था बदबख्त था और अपने आप को बहुत बड़ा मदीने का आबिद साहिब और आलिम समझता था। मेरे मुस्तफा अहमद अली सलाम जैसे ही मदीना मुनव्वरा पहुंचे उसकी दुकानदारी बंद हो गई। उसकी दुकानदारी बंद हो गई। मस्जिद कुबा की तरफ मेरे मुस्तफा अली सलाम रवाना हो गए। उस बदबख्त ने कहा माशाल्लाह आज हम मदीना से जलील लोगों को निकाल देंगे नबे कुफर कुफर नवाशी अल्लाह बचाए इस बात से। उस बदबख्त ने ये अल्फाज क्या बोले अरे सही ना अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला उसी के बेटे अब्दुल्ला का बेटा अब्दुल्ला सुन रहा था
مسجد قباء سے میرے مصطفیٰ واپس پلٹے آکے مدینہ منورہ کے اندر ساری بات سیکھو ہی میرے مصطفیٰ نے حضرت عبداللہ کو بٹھا دیا لیکن حضرت عبداللہ کا جوش محبت دم مار رہا تھا کہ میں جو ہے وہ اپنا ناطا محمد عربی کے ساتھ جوڑوں کہ اس کے بارے میں میرے مصطفیٰ نے تو خود فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الی من والده و ولده فالناس یجمعین لوگوں تم اس وقت تک کامل ایمان والے نہیں ہو سکتے جب تک میں محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ سچی محبت نہ کر لو کہ یہ محبت من والده و ولده والناس یجمعین ارے اپنے والدین اپنے باپ اپنی اولاد اپنے عزیز و اقربا حتیٰ کہ ساری انسانیت سے بڑھ کر جب تک کہ محمد عربی سے محبت نہیں کرو گے تمہارا ایمان کامل نہیں ہوگا میرے بھائیوں کامل ایمان کی یہاں پہ نشانی بتائی حضرت عبداللہ کھڑے ہوئے کہا اے باپ عبداللہ تو کہتا ہے کہ ہم مدینہ سے ماشاء اللہ ذلیل لوگوں کو نکال دیں گے ادھر آ اپنے باپ کو مخاطب کیا اور کہا یہ محمد عربی ہے یہ محمد کے غلام ہے بتا اس سب والے کون ہے اگر تو نے آج فیصلہ نہ کیا تو میں نبوت سے رسالت کی حفاظت دیکھے حضرت عبداللہ کیسے کرتے ہیں توجہ کرنا حضرت عبداللہ اپنے باپ عبداللہ کو مخاطب کر کے کہتے ہیں اور میرے باپ اگر آج تو بتا یہ محمد عربی ہے یہ اس کے غلام ہے بتا تو ان کے ساتھ ابھی کیا کہہ رہا تھا اس نے کہا بیٹا میں نے کچھ نہیں کہا اس نے کہا نہیں مجھے خبر پہنچی ہے تو نے ماشاء اللہ میرے نبی کے غلاموں کو اور میرے نبی کے بارے میں نازیبہ الفاظ کہے ہیں میں برداشت نہیں کر سکتا تلوار نکالی اور کہا باپ میں تیری ابھی قدم مار دوں گا کہا بیٹا مجھ سے غلطی ہو گئی اب نہیں بولوں گا جو الفاظ محمد عربی کے بارے میں کہتے ارے وہی الفاظ آج اپنے بارے میں کہے وہی الفاظ اپنے بارے میں کہے عبداللہ جو ہے وہ کھڑا ہوا کہہ لگا میرا بیٹے عبداللہ میں دعائی دیتا ہوں کہ تیرا محمد عزت والا ہے میں دعائی دیتا ہوں کہ تیرا محمد عزت والا ہے تیرے محمد کے غلام عزت والے ہیں اور ہم لوگ ذلیل ہے اور میرے ساتھ رہنے والے ذلیل ہے حالات یہ ہے ولی اللہ کی عزت کا رسول کہ عزت کس کے لیے ہے اللہ اس کے رسول کے لیے ہے ارے یہ ہے صحابہ یہ ہے نگر غلام میرے مصطفیٰ کے وہ عصمت والے غلام کہ جن کی شان میرے مصطفیٰ عصاب و سلام نے بیان فرمائی میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں میرے صحابہ کے بارے میں گفتگو کرتے ہوئے ڈرو ان کے بارے میں اگر تمہاری زبان سے نکل گیا تو یاد رکھیے گا تمہارے اعمال ضائع ہیں اور فرمایا میرے ایک صحابی کی ایک رات کی عبادت اور تمہاری 40 سال کی عبادت میرے صحابی کے مقابلے میں نہیں ہو سکتی میرے بھائیو آج غور کرنا ہے کہ صحابہ کرام علی مقام کے ساتھ ہمارا پیار کیا ہے ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اس پہ عصمت پہ کتنا عمل کر رہے ہیں کتنی ہم محبت کر رہے ہیں نبوت سے رسالت کا مسئلہ سمجھا ہے تو صحابہ نے سمجھا ہے ہمارے تو زبانی دعوے ہیں آج محلوں کے اندر چوکوں کے اندر اور آج سوشل میڈیا پہ لوگ بدبختی پھیلائے جا رہے ہیں لیکن ہمارے اندر وہ طاقت نہیں کہ ہم اس بات کو روک سکیں خدارا خدارا اپنے اندر وہ جرات وہ شجاعت وہ عظمت وہ بلورا پیدا کرے حضرت خالد بن ولید نے جب سائنہ کو فتح کرنے کا ارادہ کیا تو اس وقت عیسائیوں کی ملکہ تھی اس بدبخت نے اپنے چرچ کے سامنے ننگی عورتوں کو پڑھانا جو ہے عورتوں کو کھڑا کر دیا حضرت خالد بن ولید نے بڑا پیارا واقعہ ہے حضرت خالد بن ولید نے غلاموں کو فرمایا غلاموں آج تمہارے امتحان کا دن ہے آج تمہارے فیصلے کا دن ہے اگر آج تم جو اس بات سے ہار گئے تو یاد رکھیے گا آج دین تم سے رک جائے گا اس وقت خالد بن ولید نے فرمایا اپنے گھوڑوں سے اترو اپنے گھوڑے آگے کر دو اور خود اپنی نگاہیں جھکا کے چلنا شروع کر دو حضرت خالد بن ولید کا خطبہ سنیے گا حضرت خالد بن ولید نے فرمایا اے اس محبوب کے غلاموں اے میرے ساتھیوں تمہاری نگاہوں نے محمد عربی کو دیکھا ہے تمہاری نگاہوں نے محمد عربی کے چہرے پر جو آپ کو تکا ہے ان کی قسمیں کھائی ہیں تمہاری کانوں نے مصطفیٰ کی
हुई है, तुम्हारे लबों ने मुस्तफा रहमत अली सलाम के मीठे बोल बोल के बोलना सीखा है। अगर आज तुम्हें दीन की कसम और मोहम्मद की कसम देता हूँ, आज अपने ईमान को मजबूत कर लो। सहाबा निगाहें चुका के वहां से गुजर गए और वो मलिका आई और खलीसे की चाबियां लेके अंदर पाल के मलिक को कहती है, अरे जिए हमारी औरतें ना नवा डोल कर सकी, जिए हमारा मालो सर ना बिका सका, अरे मोहम्मद अरबी के गुलाम हमेशा आपके होते हैं। मेरे भाई जी है गुलामे रसूल, जी है असमत रसूल, फाका कश जब मौत से डरता नहीं जरा, अरे रूहे मोहम्मद इसके बदन से निकाल दो। आखिरी निशेवा का माँ काना मोहम्मद अबा अल रसूल के कहा पेश करने लगा हूँ कि मोहम्मद से वफात होने तो हम मीठे बोले ना सभी को आता है कि मोहम्मद से वफात होने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लहो कलम तेरे है। मदीने की गलियां है मेरे मुस्तफा रहमत अली सलाम का, ये दीवाना सिपाही मेरे मुस्तफा पर अपना तन मन तन कुर्बान करने वाला ये अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला मेरे मुस्तफा के बारे में पता देता है। आका ईसा सलाम मदीना में नहीं मिलते, मदीना की गलियों में इस तरफ से खुशबू आती है, उधर उधर से चल देता है, रास्ते में एक ईसाई बदबख्त मिलता है, कहता है अबू ज़र कहाँ जाने का इरादा किया है। हजरत अबू ज़र फरमाती है आका नहीं मिल रहे क्योंकि मेरी आदत है उनसे वही या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह, जब तक आपके चेहरे को याद है तो चैन ही नहीं आता, आका आपके चेहरे को देखना चाहता था। आप वो है आका ईसा सलाम के बारे में वो अकीदा रखने वाले हजरत अबू ज़र उस ईसाई को जब ये कहते हैं वो ईसाई माशाल्लाह मेरे मुस्तफा के बारे में ना ज़ेबा अल्फाज कहके आगे उसका जुमला क्या है, वो बदबख्त कहता है तुम मोहम्मद के बारे में कहते हो, अल्लाह ने इसके बाद तो कई मोहम्मद पैदा करने हैं। अस्तग़फ़िरुल्लाह, जब उसने ये बात कही कुर्बान जाइए इसके मुस्तफा की शमा से लबरेज वो सहाबी रसूल अस्वत के मीनार और ऐसे अजीम मेरे मुस्तफा की खत्मे नबूवत के मुहाफिज़ कहा बदबख्त तूने कुरान ही पढ़ा कि मेरे रब ने फरमाया मा काना मुहम्मद अबा अली लिरिजालिकुम वलाकिन रसूल अल्लाह व खातमुन नबिय्यीन, अरे वो खातमुन नबिय्यीन है एक मोहम्मद जो अल्लाह ने पैदा फरमा दिया, ये मोहम्मद ऐसा है कि इससे ऐसा अपने मोहम्मद को बनाना ही नहीं है, ये मेरे नबी आखिरी नबी है। उस ईसाई ने कहा नहीं नहीं आएगा, उस बात पे उसको चैन ना आया, बात का तकरार हुआ, अरे किसी लोग सर रजीला उठा लो आपने करीब पड़ा हुआ एक पत्थर उठाया और उसको दे मारा। जब ये फैसला मेरे मुस्तफा की बारगाह में आया मेरे मुस्तफा ने सारा मामला पूछा, अर्ज के या रसूल अल्लाह आपको ढूंढता ढूंढता जा रहा था रस्ते में ये पल वक्त मिल गया, इसने आपकी एहानत की या रसूल आपकी खत्मे नबूवत के बारे में इसने बात की बर्दाश्त नहीं कर सका। मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और मुस्कुरा के मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या फरमाया कि जाओ तेरे ऊपर जहन्नम की आग है। हजरत ये है वो गुलाम जिन्होंने मेरे मुस्तफा के साथ प्यार किया, जिन्होंने मेरे मुस्तफा सलाम की अस्मत की खातिर अपना तन मन दिल कुर्बान किया, फिर मेरे मुस्तफा ने भी शानी अता फरमाई ना दुनिया के अंदर मेरे मुस्तफा ने जल्दी फरमा दिया। मेरा आप ज्यादा नहीं लेना चाहता, अल्लाह जल्ला मई तहकीम की बारगाह में दुआ है कि खालिक़े कायनात जो कुछ मैंने बोला उस पर अमल की तौफीक अता फरमाए, जो गलती हुई मालिक नबी से माफ़ फरमाए। उलमा से भी मेरी दरख्वास्त है कि अगर किसी बात में मुझसे कोई लर्जिश होगी हो तो बराए करम में साफ फरमा दीजिएगा, क्योंकि एक इंसान के लिए ये बहुत बड़ी बात होती है। हमारे अक्सर हजरात बात को फंस जाती है लेकिन बाद में अपनी गलतियों को मानते हैं। मैं इसलिए उलमा से भी रजू करता हूँ अगर कोई ऐसी बात हुई हो तो उससे जो है वो मैं मेरे नबी करीम अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि चाहे भी आप जो है वो और मौका लें तो यहाँ पे आपको एक और बड़ी प्यारी हदीस बात कर सुना तो मशहूर हदीस बात चाहे असमत सहाबा की बात चल रही थी तो सहाबा की असमत सुनी है तो यूँ समझिए नाम है उकाशा, नाम क्या है
बादशाह, अरे कुर्बान जाइए यार गुलामों की अस्मत पे, कुर्बान जाइए उस आका पे जो आका रहमतुल्लिल आलमीन है, मेरे मुस्तफा के विसाल से सात रोज कबल मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तवील खुतबा दिया और खुतबा देके मेरे मुस्तफा ने गुलामों को बुलाया और इरशाद फरमाया गुलामों अगर आज मैं मोहम्मद अरबी ने किसी के साथ कोई लेन देन में मामूलात में कोई ऐसा मामला हो गया हो तो आज मैं मोहम्मद अरबी से आके बदला ले लूं, आज मैं मोहम्मद अरबी से आके बदला ले लूं। मुझे उसका बदला दिया जाए अपनी कमर मुबारक अपनी कमीज मुबारक से जब कपड़ा हटाया सामने मोरे नबूवत को जब हजरत उकाशा ने देखा मेरे मुस्तफा अलैहि सलाम की मोरे नबूवत को देख के हजरत उकाशा ने छड़ी फेंकी और छड़ी फेंक के मेरे मुस्तफा अलैहि सलाम की मोरे नबूवत को बोसा दिया, बोसा लेके अपनी अस्मत पे अपने ऊपर नाज कर रहे थे और मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम ने हजरत उकाशा को पीछे से हटाया सीने से लगा के मेरे मुस्तफा के अल्फाज क्या थे, मेरे मुस्तफा ने फरमाया उकाशा जाओ तेरे ऊपर जहन्नम की आग लगाऊंगा, रात ही है वो नाम जो मेरे मुस्तफा से मोहब्बत करने वाली है, ये है मेरे मुस्तफा के अस्मत वाले गुनाह जिनकी शान। यार मुझे बताएं कि जिस सहाबी का बच्चा बच्चा इतना दलेर हो वो सहाबा कितने दलेर हो, ये सहाबा का बच्चा बच्चा इतना दलेर हो, आज नादान कहते हैं कि सहाबा जंगे बदर के अंदर वर्षा बदर के अंदर माजला डर गए और बाल बद वक्त कहती है कि सहाबा ने तो माजल्ला वर्षा और के अंदर लूट मार की, और भाई अपने ईमान की फिक्र करो सुनने वालों और जिसने उस बात की ताई की और जो उसकी फेवर के अंदर लगे हुए हैं, भैया मेरे मुस्तफा के गुलामों की शान सुन रहे हो, मेरे मुस्तफा के तो गुलाम ही है कि जंगे यरमूक है हजरत उस्मान वली 100 ऊंट बीमार सारे सामान पेश कर रहे हैं, हजरत सैयदना अब्दुर्रहमान ने औ को कुछ लिया बाग के अंदर पानी लगाया बदले में खजूरें मिली ला के मेरे मुस्तफा के बारे में पेश कर, रात ये है मेरे मुस्तफा के गुलाम, ये है वो अस्मत के मीनार मेरे मुस्तफा रहमत अलैहि सलाम ने जब अस्वा बहुल हुआ तो आका इसात सलाम की एक मानने वाली एक मोहब्बत करने वाली मदीना की एक खतून थी, मेरे मुस्तफा से वालेहाना प्यार करती थी, मेरे मुस्तफा इसात सलाम के बारे में जब खबर मशहूर हुई कि आका इसात सलाम को माज अल्लाह शहीद कर दिया गया है तो वो खतून मदीने की गलियों के अंदर बहुत के रस्ते की तरफ चल पड़ी, किसी ने कहा तेरा बेटा शहीद हो गया है तो आप कोई परवाह नहीं मुझे मोहम्मद की खबर दो, किसी ने कहा तुम्हारा भाई शहीद हो गया है तो आप कोई परवाह नहीं मुझे मोहम्मद अरबी की खबर दो, अल्लाह और चलते चलते सभी ने उससे तकरार किया आप किसी की कोई परवाह नहीं, परवाह है तो नजबा आका की परवाह है तो मदीने वाले मुस्तफा की है, मुझे बस मेरा महबूब नजर आ जाए मेरे दिल को चैन आ जाएगा करार आ जाएगा, मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम जब सामने आए जब मेरे मुस्तफा जल रहमत अली सलाम सामने आए तो सहाबा इकराम अली मुदान फरमाती है कि हमने इस औरत को देखा उस औरत ने चादर बिछाई हुई है और मदीने वाले मुस्तफा को टिकटिकी बांध के बड़े गौर के साथ मेरे मुस्तफा का चेहरा देख रही है और चेहरा देख के मेरे मुस्तफा इस्लाम को गोया यूं कह रही हो गई उनसे वजह या रसूलल्लाह या रसूलल्लाह दिल करता है रात ये है सहाबा की मोहब्बत और ये है सहाबा इकराम अलैहिर्रहमान की यहाँ पे
एक और अच्छी बात हमने याद रखी होंगे, मोहब्बतें आप लोगों की है। दोस्तों ने कहा है कि आपका पूरा वक्त है, जब तक पूरा महंगा नहीं आते आप प्यार करते हैं, आपकी मोहब्बतें हम भी अल्लाह सलामत रखे। मेरे मुस्तफा रहमत अली सातों सलाम मदीना मुनव्वरा में आका इस्लाम शेर हरम के अंदर तशरीफ फरमा है। लश्कारखा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बारगाह में एक ऊंट जो है वो दौड़ता हुआ मेरे मुस्तफा की तरफ पड़ा। अरे नसीब बकर सदीक अरे तुमने फरुख ने रोकने की कोशिश की, सिपाही उठाइए प्रशासन गुंडा उठा के देखिए उसके अंदर ये वाक्य नकल है। मेरे मुस्तफा ने कहा इस्लाम की तरफ जब वो ऊंट पड़ने लगा मेरे मुस्तफा ने सातो सलाम ने सहाबा को फरमाया, सहाबा ये ऐसे नहीं आया कि हमारी मोहब्बत में आया था, ये ऐसे ही आया तो चले कीजिएगा, ये ऐसे ही आया ये हमारी मोहब्बत में आया है। उस ऊंट ने अपना सर मेरे मुस्तफा की गोद मुबारक में रखा और गोद मुबारक में जब रख लिया तो मेरे मुस्तफा जल रहमत अली सलातो सलाम ने उस ऊंट से पूछा, ऐ ऊंट बता मैं कौन हूँ? उसने कहा अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद अब्दुहु व रसूलुह। ये ऊंट का जानवर होके मेरे मुस्तफा से प्यार करता है, ये सहाबा की मोहब्बत नहीं तो और क्या है, ये गुलामों की मोहब्बत नहीं तो और क्या है कि जब गुलाम मोहब्बत करते हैं तो मिट के करते हैं, जब गुलाम प्यार करते हैं तो अलग करते हैं। कैसा प्यार होना चाहिए, कैसी मोहब्बत होनी चाहिए, अगर मोहब्बत कामिल हो प्यार सच्चा हो तो मेरे आका इमाम हुसैन जैसे को चादर अता फरमाते हैं, अगर सच्ची मोहब्बत हो तो मेरे आका शादी का कसीदा पूरा फरमाते हैं, अगर सच्ची मोहब्बत हो तो मेरे आका जामी का कलाम खुद सुनने आते हैं, अगर सच्ची मोहब्बत हो इमाम चरकुल नबहानी रहमतुल्लाहि तआला को मेरे आका खुद अपना दीदार करवाते हैं, अगर सच्ची मोहब्बत हो तो मेरे आका आला हजरत अजीम उल मर्तबत फाले बरेली इमाम अहमद अल्लाह खान फाले बरेली अलैहि रहमा आपके चमक की सिफाते हैं, सब पाने वाले मेरा भी चमका ले सारे वाले मेरे आका अपना दीदार भी करवाते हैं और साथ में रोटी का टुकड़ा भी अता फरमाते हैं। रात ये है मोहब्बत काबी, ये है सच्ची मोहब्बत। आज मैं और हम सब अंदाजा करें कि हमारी मोहब्बत कैसी है, हम इस बात की तरफ आते हैं कि क्या हमने वाकई सच्ची मोहब्बत की है। सच्ची मोहब्बत की है तो हजरत खुबैर ने की है कि जब ईसाइयों ने यहूदियों ने हजरत खुबैर को आपको फांसी देने का इरादा किया, हजरत खुबैर से पूछा ऐ खुबैर बता तुम्हारी कोई आखिरी ख्वाहिश है? अरे कि खुबैर ने कहा मेरी हथकड़ियां खोल दो, मेरी रस्सियां खोल दो, मैं दो नफल अदा करके मदीने के तरफ मुंह करके मदीने वाले को सलाम भेजना चाहता हूं। रात आपकी ख्वाहिश पूरी कर दी गई, आपने नफल पढ़े मदीने के तरफ मुंह करके, अरे कि खुबैर आप क्या फरमा रहे हैं वो चुकीजिएगा। अरे कि खुबैर कहते हैं अस्सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह, क्या फरमा रहे हैं अस्सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह। मेरे मुस्तफा अलैहि सलाम इधर मदीने की गलियों के अंदर मेरे मुस्तफा टहल रहे हैं, चहल कदमी फरमा रहे हैं आका इस्लाम के साथ, हजरत अंस बिन मालिक साथ में है, चंद सहाबा साथ है। मेरे मुस्तफा अलैहि सलाम ने फरमाया वालेकुम सलाम या खुबैर, उधर से खुबैर ने सलाम किया, मेरे मुस्तफा ने जवाब दिया वालेकुम सलाम या खुबैर। कुर्बान जाइए मेरे मुस्तफा की सलातों पे, कुर्बान जाइए मेरे मुस्तफा की अस्मतों पे, मेरे मुस्तफा को सहाब आरज करती है आका या रसूल अल्लाह फिरा तो अम्मी का अभी या रसूल अल्लाह आप पर हमारे माँ बाप कुर्बान आका खुबैर यहाँ मौजूद नहीं, कोई जिक्र भी चला आपने उसको सलाम पे जवाब दिया है। मेरे मुस्तफा की सलाम फरमाती है गुलामों आज खुबैर हमारे नाम पे कुर्बान हो गया है, कुर्बान होने से पहले खुबैर ने हमें सलाम किया है, हमने उसका जवाब दे दिया। हजरात ये
है सहाबा की मोहब्बत और ये है मेरे मुस्तफा की मोहब्बत। आए तो सही गुलामी रसूल के अंदर आए तो सही, खाली दावे गुलामी रसूल नहीं होते, खाली है नारे गुलामी रसूल नहीं, अपनी जामे बनाए मेरे मुस्तफा की सुन्नत दाढ़ी अपनाए, पता चले हम गुलामी रसूल में बैठे हैं, मेरे मुस्तफा के तरीके के मुताबिक खाना खाएं, पता चले हम गुलामी रसूल में बैठे हैं। अल्लाह शोला प्यानी बयान होते होंगे लेकिन यहाँ पे आपको समझाना भी मकसूद है, इस्लाह करनी भी मकसूद है कि हमने दाढ़ी रखी है, हमने आपका की सुन्नतों को अपनाना है, आपका इस्लाम के खिलाफ को अपनाना है। मेरे मुस्तफा जल रहमत अली सलाम के बड़े प्यारे गुलाम हैं, वक्त के इमाम हैं, नाम है इमाम अहमद बिन हम्बल अलैहि रहमत। जब भी किसी बुजुर्ग का नाम लिया जाए क्या करना चाहिए? अलैहि रहमत व रहमतुल्लाहि तआला है। इमाम अहमद बिन हम्बल अली रहमा आप जा रहे हैं, बादशाह का बेटा है, मेरे मुस्तफा जल रहमत अली सलाम की मुबारक सुन्नत कद्दू शरीफ जो मेरे मुस्तफा को सबसे पसंद थी, वो बादशाह का बेटा हाथ में घुमाता जा रहा है और चलता जा रहा है। इमाम अहमद बिन हम्बल अली रहमा जब आपने उसे देखा उसे मना फरमाया और कहा बेटा ये हमारे नबी की सुन्नत है, इसको अताजीर के साथ असमत के साथ लेके जा। उसने बात ना मानी, थोड़ा सा आगे गया, उसने फिर मेरे मुस्तफा सलाम के उस अजीम सुन्नत कद्दू शरीफ को फिर से घुमाना शुरू कर दिया, जब फिर से घुमाया इमाम अहमद बिन हम्बल अलैहि रहमा आप जोश में आ गए, आपका प्यार मेरे मुस्तफा से इस कदर आम तो न था, आपकी मोहब्बत आम तो न थी, आप कैश में आ गए, जोर का एक तमाचा मारा, कहा जाओ जब मुस्तफा की सुन्नतों का अदब नहीं करता हम भी उसका अदब नहीं करते, जब मुस्तफा की सुन्नतों का अदब नहीं करता हम भी उसका अदब नहीं करते। मामला चला गया बादशाह के पास, बादशाह ने कहा ए इमाम तुमने हमारे बेटे को इस तरह तमाचा मारा है, थप्पड़ मारा है, बताओ तुम्हारे साथ क्या किया जाए। कहा वो बादशाह है खुदा की कसम अगर मेरे पास उस वक्त तलवार होती तो मैं तुम्हारे बेटे का सर उड़ा देता। हजरात ये है मोहब्बत का आलम, ये है मेरे मुस्तफा से हाल आना प्यार और ये सहाबा इकराम की रिजवान की नस्बत है कि मेरे मुस्तफा इस्लाम से मोहब्बत का समरा है। आज मैं और हम सब देखे कि हमारी मोहब्बत कैसी है। मोहब्बत की एक और बात करना चाहता हूँ, बड़ी प्यारी बात है, हम सब के लिए है, आशिकों के लिए है। मेरे मुस्तफा ने सहाबा से पूछा सहाबा बताओ अजीब तर ईमान किनका है? सहाबा बताओ अजीब तर ईमान किनका है? सहाबा ने उससे या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरिश्तों का ईमान है कि वो अल्लाह की तस्दीक करते हैं, अल्लाह पर ईमान रखते हैं, अल्लाह के रसूलों की तासीर रखते हैं। मेरे मुस्तफा साहब ने फरमाया नहीं। सहाबा ने उससे या रसूलल्लाह फिर हमारा ईमान होगा, फिर हमारा ईमान होगा। मेरे मुस्तफा साहब ने फरमाया तुम्हारे ईमान में अजीब तर होने की कौन सी बात है? अरे तुमने मुझे देखा, मैंने तुम्हें देखा, मैंने तुम्हें इस्लाम की दावत दी, अल्लाह को एक मानने की दावत दी, तौहीद की दावत दी, अपनी रिसालत के बारे में तुमसे गुफ्तगू की, इस्लाम की अकानियत तुम्हें सिखाई, तुम समझ गए, मेरा इस्लाम में दाखिल हो गए, मेरी गुलामी में आ गए। तुम्हारे ईमान में अजीब तर होने की कौन सी बात है? तुम्हारे ईमान में अजीब तर होने की कौन सी बात है? सहाबा ने से या रसूलल्लाह वल्लाहु आलम व रसूलुल्लाह आका या रसूलल्लाह आप जाने कि आपका खुदा बेहतर जाने, या रसूलल्लाह बताइए किनका ईमान अजीब तर होगा? मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सहाबा सलासा दूर चला जाएगा, तबा तबीईन का जमाना आएगा, वो जिद्दी का जमाना आएगा, ऐसे मेरी उम्मती होगी, ऐसे मेरे गुलाम होंगे, ऐसे मेरे जान निसार होंगे, ऐसे मेरे मुजाहिद होंगे, मुझे देखा नहीं होगा, मुझे जाना नहीं होगा, मुझे देखा नहीं होगा, मेरे नाम को पहचानते होंगे, मेरी अजमत को पहचानते होंगे, सिर्फ मेरा नाम जिक्र मेरा नाम सुना होगा। है मेरे सहाबा मुझे देखा नहीं होगा, फिर देख के मेरे नाम पे अपनी गर्दनें कटवा देंगे, फिर देख के मेरे नाम पे अपनी जानें कुर्बान कर देंगे, अपना माल कुर्बान कर देंगे। ऐ मेरे सहाबा उनका ईमान अजीब तर होगा।
जिन सहाबा की मोहब्बत नहीं तो और क्या है, ये अज़मत मुस्तफा के गुण गाने वाले सहाबा नहीं तो और क्या है। आज मैं और सब ने फैसला करना है इस ताजदारे फतवे नबूवत नामपरस के अंदर कि अगर अज़मत सहाबा समझ में आ गई तो मसला फतवे नबूवत भी समझ में आ जाएगा कि जब सहाबा की हम नामूस की हिफाजत करने वाले बन गए घर वालों को समझाए, अपनी बहनों को, बीवियों को, बच्चों को कि जब मेरी माए पहले घर का काम करनी हो, मेरे मुस्तफा पे दरूद पढ़नी हो, घर में इतना अमन का गहवारा बनेगा, घर में कितनी बरकतें होगी। तो आज नियत करेंगे इंशाल्लाह कसरत के साथ मुझे पाक पढ़ेंगे इंशाल्लाह। साहबा साथ है मेरे मुस्तफा इस्लाम ने फरमाया वालेकुम सलाम या खुबैर, उधर से खुबैर ने सलाम किया, मेरे मुस्तफा ने जवाब दिया वालेकुम सलाम या खुबैर, कुर्बान जाइए मेरे मुस्तफा की सलातों पे, कुर्बान जाइए मेरे मुस्तफा की अज़मतों पे, मेरे मुस्तफा को सहाबा अर्ज करती है आका या रसूल अल्लाह, फिर आप अम्मी का आती या रसूल अल्लाह, आप पर हमारे माँ बाप कुर्बान, आका खुबैर यहाँ मौजूद नहीं, कोई जिक्र भी चला आपने उसको सलाम पे जवाब दिया है, मेरे मुस्तफा की सलाम की मोहब्बत आए तो सही, गुलामी रसूल के अंदर आए तो सही, खाली दावे गुलामी रसूल नहीं होते, खाली है नारे गुलामी रसूल नहीं, हमने जामे बनाए मेरे मुस्तफा की सुंदर दाढ़ी अपनाए, पता चले हम गुलामी रसूल में बैठे हैं, मेरे मुस्तफा के तरीके के मुताबिक खाना खाए, पता चले हम गुलामी रसूल में बैठे हैं। अल्लाह शोला प्यारी बयान होते होंगे लेकिन यहाँ पे आपको समझाना भी मकसूद है, इस्लाह करनी भी मकसूद है कि हमने दाढ़ी रखी है, हमने आपका की सुन्नतों को अपनाना है, आपका इस्लाम के खिलाफ को अपनाना है, मेरे मुस्तफा जल्ल रहमत अलैहिस्सलाम के बड़े प्यारे गुलाम हैं, वक्त के इमाम हैं, नाम है इमाम अहमद बिन हम्बल अलैहि रहमत। जब भी किसी बुजुर्ग का नाम लिया जाए तो क्या करना चाहिए, अलैहि रहमत व रहमतुल्लाहि ताला है। इमाम अहमद बिन हम्बल अली रहमा आप जा रहे हैं, बादशाह का बेटा है, मेरे मुस्तफा जल अहमद अली सलाम की मुबारक सुन्नत बद्दुल शरीफ जो मेरे मुस्तफा को सबसे पसंद थी, वो बादशाह का बेटा हाथ में घुमाता जा रहा है और चलता जा रहा है। इमाम अहमद बिन हम्बल अली रहमा जब आपने उसे देखा उसे मना फरमाया और कहा बेटा ये हमारे नबी की सुन्नत है, इसको अताजीम के साथ अजमत के साथ लेके जा, उसने बात ना मानी, थोड़ा सा आगे गया, उसने फिर मेरे मुस्तफा सलाम के उस अजीम सुन्नत बद्दुल शरीफ को फिर से घुमाना शुरू कर दिया, जब फिर से घुमाया इमाम अहमद बिन हम्बल अलैहि रहमा आप जोश में आ गए, आपका प्यार मेरे मुस्तफा से इस कदर आम तो न था, आपकी मोहब्बत आम तो न थी, आप कैश में आ गए, जोर का एक तमाचा मारा, कहा जाओ जो मुस्तफा की सुन्नतों का अदब नहीं करता हम भी उसका अदब नहीं करते, जो मुस्तफा की सुन्नतों का अदब नहीं करता हम भी उसका अदब नहीं करते। मामला चला गया बादशाह के पास, बादशाह ने कहा ऐ इमाम तुमने हमारे बेटे को इस तरह तमाचा मारा है, थप्पड़ मारा है, बताओ तुम्हारे साथ क्या किया जाए। कहा वो बादशाह है खुदा की कसम अगर मेरे पास उस वक्त तलवार होती तो मैं तुम्हारे बेटे का सर उड़ा देता। हजरात ये है मोहब्बत का आलम, ये है मेरे मुस्तफा से वाले आला प्यार, और ये सहाबा-ए-किराम
किस्मत है कि मेरे मुस्तफा इस्लाम से मोहब्बत का समर है। आज मैं और हम सब देखे कि हमारी मोहब्बत कैसी है। मोहब्बत की एक और बात करना चाहता हूँ, बड़ी प्यारी बात है, हम सब के लिए है, आशिकों के लिए है। मेरे मुस्तफा ने सहाबा से पूछा, सहाबा बताओ अजीब तर ईमान किनका है? सहाबा बताओ अजीब तर ईमान किनका है? सहाबा ने उससे या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरिश्तों का ईमान है कि वो अल्लाह की तस्बीह करते हैं, अल्लाह पर ईमान रखते हैं, अल्लाह के रसूलों की तासीर रखते हैं। मेरे मुस्तफा इस्लाम ने फरमाया नहीं। सहाबा ने उससे या रसूलल्लाह फिर हमारा ईमान होगा, फिर हमारा ईमान होगा? मेरे मुस्तफा इस्लाम ने फरमाया तुम्हारे ईमान में अजीब तर होने की कौन